जी हाँ दोस्तों, नमस्कार। मैं चंदा आईएएस के इस प्लेटफॉर्म पे आप लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूँ। आशा करता हूँ कि आप लोग स्वस्थ होंगे। जैसा कि आप जान ही रहे हैं, यूपी ट्रिपल एससी यानी अधीन सेवा चयन आयोग ने जूनियर असिस्टेंट का 3284 पद का पेपर करवा लिया है। अब उसका उसका आंसर की भी जारी हो चुका है। अब आंसर की जारी होने के बाद टाइपिंग कट ऑफ क्या होगा, आज मैं इस वीडियो के माध्यम से संपूर्ण जानकारी देने जा रहा हूं। और जो हमारे भाई बहन इस चैनल से पहली बार जुड़े हुए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। देखिए देखिए आपके जो पद थे जूनियर असिस्टेंट के कितने थे मेरे भैया, 3284 आपके पद थे। ठीक है, जो आपका जो बच्चे शार्ट लिस्ट हुए थे पेट 2023 के अनुसार हुए थे। ठीक है, अब देखिए इसमें कितने बच्चे शार्ट लिस्ट हुए थे। 1,32,000 बच्चे क्या हुए थे, शार्ट लिस्ट हुए थे। अब इसमें देखिए उपस्थिति कितने बच्चे करवाए थे, उपस्थिति कितने बच्चे हुए हैं भैया, इसमें आपके 90,000 बच्चे लगभग क्या हुए हैं, उपस्थित हुए हैं। इसमें लगभग आपके 70% बच्चे उपस्थिति दर्ज ही करवाए हैं। मैंने देखा भी है कि सेंटर पे कोई भी सीट ऐसा नहीं था कि बहुत ज़्यादा कि कमरे में कि आपका बहुत ज़्यादा खाली था। जैसे 48 बच्चे 50 बच्चे बैठ रहे हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा उसमें से आपके 8 से 10 12 13 बच्चे नहीं आए थे, नहीं तो लगभग बच्चे आए थे। ठीक है, अब देखिए टाइपिंग स्कोर क्या होगा। जो लोग बता रहे हैं कि इसका टाइपिंग कट ऑफ 80 नंबर जाएगा, 90 नंबर जाएगा, 70 नंबर जाएगा, वो तो पेपर दिए ही नहीं है। जिसमें आप ये मान के चलिए कि जिसमें जीएस पूछा जा रहा है या हिंदी पूछा जा रहा है, उसके बाद आपका रीजनिंग पूछा गया है, कंप्यूटर पूछा गया है, इतना भी पेपर नहीं आसान था कि बच्चा 90 क्वेश्चन करके आए। बताने के लिए तो सभी लोग बता देंगे 100 में 100 हमने करके आया है, लेकिन जैसे ही वो क्या है रिक्शे पे बैठते हैं, आपस में डिस्कशन करना चालू करते हैं, वहीं पे उनका क्या हो जाता है, 20 क्वेश्चन गलत हो जाता है। पहुंच जाते हैं 80 पे, फिर जैसे आप ये मान के चलिए कि जैसे वो टैक्सी से अपना उतरते हैं, उसके बाद फिर डिस्कशन चालू करते हैं, फिर 75 पे रूम पे आते आते 60 पे पहुंच जाते हैं। ठीक है, तो आप लोग ये मत घबराइए कि टाइपिंग के लिए आपका 70 नंबर 75 नंबर बुलाएगा, ऐसा नहीं है। आपका कट ऑफ बहुत कम ही जाने वाला है। जो हमारे भाई बहन पेपर अभी दे करके आए हैं, उनसे भी मैंने एनालिसिस किया है। आप लोगों का जो कट ऑफ होगा भैया, यही 60 के नियर अबाउट आपका कट ऑफ होने वाला है। मान के चलिए 55 से 60 के बीच में ही होगा। इसके पहले ही जूनियर असिस्टेंट का आपने देखा है 41.75 आपका क्या गया था कट ऑफ, यानी कि 42 नंबर आप पकड़ लीजिए। तो इतना अब कट ऑफ नहीं बढ़ जाएगा कि आपका 70 75 80। पेपर भी आपका आसान है, लेकिन उतना भी आसान नहीं है। इसमें मेन चीज़ ये खेला हो गया है कि जैसे 4 ऑप्शन दिया होता है, 5वां ऑप्शन क्या होता है, इनमें से कोई नहीं। अब इनमें से कोई नहीं कि बच्चा वहीं पे क्या हो जाता है, एकदम उसका माथा चक्कर खा जाता है कि ये सही है कि ये सही है। तो अगर बच्चा मान के चलिए कि 70-80 नंबर 70 क्वेश्चन अगर जो सही किया है, तो 30 तो भैया गलत भी तो किया है, तो वो भी तो उसका क्या नाम है। फिर आप जब उसका 1/4 माइनस मार्किंग करेंगे तो आपका 60 क्वेश्चन आपका 60-61 तो पहुंच जाता है। लेकिन सभी बच्चे इतना थोड़ी ना करके आएंगे। तो जिसमें आपका टाइपिंग मांगा जाएगा उसका कट ऑफ इतना ज़्यादा भैया नहीं जाने वाला है। जो आपका कट ऑफ होने वाला है मैं बता रहा हूँ। जैसे यूआर के लिए आपका जनरल के लिए कट ऑफ क्या होगा। अब देखिए भैया यूआर के लिए जो कट ऑफ होगा कितना नंबर होगा आपका, ये मान के चलिए कि 60 नंबर होगा। ठीक है, आपका EWS के लिए आपका 60 नहीं, इसको आप 58 नंबर, बच्चे तो जो है बता रहे हैं ये आपका 58 नंबर
EWS के लिए भी आपका 58 जाएगा, OBC के लिए भी आपका क्या हो जाएगा भैया 58 नंबर होगा। ठीक है। उसके बाद ST के लिए आपका जाएगा यही 48 नंबर, और आपका SC के लिए आपका यही आपका 53 नंबर होने वाला है। ठीक है। आपका जो ये कट ऑफ होगा यही होने वाला है, इससे ज़्यादा कट ऑफ जाने की कोई भी संभावना नहीं है, इससे कम ही कट ऑफ जाएगा। ये मैं एकदम मैक्सिमम कट ऑफ बता दिया है। ठीक है। तो जिन हमारे भाई बहन का इतना नंबर है, वो जनरल के लिए 58, EWS और OBC का अगर आपका 58 नंबर है, अगर आपका 56 नंबर भी है, तो वो लोग अपनी टाइपिंग की तैयारी स्टार्ट कर दें। ठीक है। तो आप लोगों को ऐसे नहीं बैठना है कि भैया सभी लोग बता रहे हैं 65 जाएगा, 70 जाएगा, 80 जाएगा, इस पे ध्यान नहीं देना है। आप लोग अपनी टाइपिंग स्टार्ट कर दें, और जो हमारे भाई बहन का इतना नंबर है वो एकदम 100% मैं कहना चाहता हूं कि वो लोग टाइपिंग के लिए शॉर्ट लिस्ट होंगे। मैं आशा करता हूं कि हमारी सारी बातें आपको समझ में आई होंगी। जय हिंद, जय भारत।